फ्रेंड्स, ये जो बोतल आप देख रही हो इसकी नाम है एलेक्स सिरप। ये बेबी के लिए बिल्कुल भी नहीं है। ये ग्लेनमार्क कंपनी का है। ये 120 रुपीज़ इसकी MRP है। और इसमें इसको कॉम्पोजिशन से हाइड्रोक्लोराइड, ये बेसिकली कफ सिरप के लिए यूज़ किया जाता है। मेरी जानकारी आपको अच्छी लगी तो मेरी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।